हेलो फ्रेंड्स, हम करने जा रहे हैं आई गेन प्लस की अनबॉक्सिंग। तो देखते हैं कंपनी ने क्या क्या प्रोडक्ट भेजे हैं अभी, और जुड़े रहिए हमारे साथ। चलिए करते हैं अनबॉक्स अपने प्रोडक्ट को और दिखाते हैं आपको क्या क्या मिला है। को अनबॉक्स किया है, और इसमें हमें आई गेन प्लस की आयुर्वेदिक टैबलेट मिली है। आई गेन प्लस का ही हमको अश्वगंधा पाउडर मिला है, और साथ में कंपनी ने हमको एक परफ्यूम की बॉटल गिफ्ट करी है। तो आई होप प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, और मैं इसके रिव्यू 10 ऑफ 10 देना चाहूँगा। बट अब इसको यूज़ करके हम अगले महीने बताएंगे आपको कि हमारा कितना वेट गेन हुआ है। बट प्रोडक्ट बहुत अच्छा आयुर्वेदिक है, सेफ़ है। प्लीज़ इसको आयुवा की साइट पे जाके आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।